चलिए दोस्तों, आज देखते हैं बजाज मास्टर सेट मिक्सर ग्राइंडर में अखरोट कैसे पीसते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसे सूखी कढ़ाई में अखरोट को हल्का 2 से 4 मिनट तक मैं इसे फ्राई कर ली हूँ और ये थोड़ा कुरकुरा हो चुका है बस। और अब मैं इसे कटर वाली ग्राइंडर में मैं इसे डालूँगी और इसे आप ध्यान से आप इसे स्टेप बाय स्टेप पीसना होगा। देखिए, पहला स्टेप फिर मैं बंद करती हूँ, फिर दूसरा स्टेप फिर मैं बंद करती हूँ और तीसरा स्टेप पे मैं इसे 2 से 3 मिनट रखी हूँ, बस 2 ही मिनट समझिए। और यहाँ देखिए हमारा अखरोट पिस करके तैयार है। तो इसे आप भी खाएं और घर में सभी को खिलाएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।